बकरियां पकड़ रहे हैं, ठीक है। हफीज भाई दो दो बकरियों की वीडियो छोड़ते हैं, ठीक है। ये जो पट है कितनी दांत में है? ये 2 दांत में। 2 दांत में, चेक करिए। चेक किया, हमारा रोला खत्म, 2 दांत में, ठीक हो गया। ये सुआ दूसरा सुआ क्रास, ब्रीडर खुला हुआ है सर, ठीक है, क्रास। ये दांत ये अभी 8 दांत हो रही है, अभी हो रही है, ठीक है। सुबह कितना हफीज भाई? ये दूसरा सुबह चेक करिए, दूसरा सुबह क्रास हो गया। अच्छा माशाल्लाह, ये 2 हो गई, तो 2 और दिखाओ। नजदीक ले आ। ये जी हफीज भाई, ये दांत में कितना है? केर ही पकड़ी खड़ा है, मैं तो केर ही आखी है अंधा में पीछे। अच्छा पकड़ वही जो है। हाँ एक खड़ी है बड़ी। चल पढ़ ले, पढ़। ये 2 दांत में होने वाली अभी हुई नहीं। अच्छा ये कितना दांत में है हफीज भाई? ये 4 दांत है। 4 सुबह पहला क्रास? हाँ पहला सुबह क्रास। ये बिल्कुल ताज़ा सुबह क्रास हो गई है, ठीक है। ये चेक करिए, ब्रीडर रात को खुला हुआ है ना, तो ये देख क्रास होगी। ये नहीं हुई, अभी नहीं हुई। अभी है तो खीरी ना। हाँ खीरी है। चलो 2 ये होगी सर, 2 पहले दिखाई, ये 4 हो गई। ये चेक करिए 4, ये क्रास होनी है, ये हो गई है, ठीक है। 2 और दिखा फिर भाई, 4 वो हो गई, तो हाँ ये 4 5वीं ये, तो दांत दिखा फिर भाई इसके। चौथा सुबह क्रास, ठीक है, चौथा सुबह क्रास, ठीक है। हट जा, इसके अंदर दूध भी है ना? दूध भी है, और अभी क्रास है, देख लो। हाँ ये देख लो, ये क्रास ताज़ी हो गई है, ब्रीडर खुला हुआ है। अभी अगर सौदा हो जाए तो 2-3 दिन वेट करना पड़ेगा, ताकि सब ये क्रास सही खड़ी है। हफीज भी ये क्रास सही खड़ी है। हाँ ये भी हो गई। हाँ ये भी हो गई। तो 2 बयाना दे के 2-3 दिन सर, ये आपको सिर्फ बयाना दे के रखना पड़ेगा, ठीक है। ये 6 बकरियां मैंने दिखा दी हैं, ठीक है। अल्लाह खैर करे, ठीक है। अब पूछते हैं हफीज भाई से फाइनल कीमत। हफीज भाई भाइयों वाली बात, सौदा जो बड़ा होता है उसमें कीमत ज़्यादा नहीं मांगनी पड़ती, आपको पता है सौदा जल्दी बनता है, ठीक है। तो हम ज़्यादा कीमत ना मांगो, फाइनल कीमत ऐसी मांगो जो दूसरा भाई हमारे पास ये ना करे कि हमें रियायत करवानी पड़े। हाँ इतना हो जाए, कोई मोहब्बत भी थोड़ा बहुत बाद में होता है। 4,30,000 4,30,000 6 का, तो एक का क्या बनता है? चलो हिसाब बनाते हैं, ठीक है भाई, तुम भी बनाओ, मैं बनाता हूँ।